लोग के लिए वैकेंसी है। और जो भी यहाँ पे ट्रेड्स दिया हुआ है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका एज बिलो 28 ईयर्स होना चाहिए। अगर आपका कैटेगरी वगैरह है तो उसके लिए भी रिलैक्सेशन दिया हुआ है। अच्छा खासा पेमेंट भी दे रहे हैं लोग। 19,900 रुपये तक आपको दिया जा रहा है। सो अगर आप एलिजिबल है इस पोस्ट के लिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट भी 1 जनवरी तक है। सो अप्लाई कर दो जल्दी जल्दी। 10th प्लस ITI होना चाहिए आपका, प्लस 2 साल एक्सपीरियंस। अगर अप्रेंटिसशिप किया हुआ है कहीं रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी सारे वैकेंसीज़ हैं। सो 3 पेपर्स होंगे इसके अंदर। 3 पेपर्स आप यहाँ देख सकते हैं। मेंटल एबिलिटी, जनरल अवेयरनेस, इंग्लिश लैंग्वेज कंसर्न सब्जेक्ट, मतलब जो भी आप जिससे कंप्लीट किए हैं ITI, तो उसके रिलेटेड एक पेपर होगा 150 मार्क्स का, 150 मार्क्स का। एंड इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, आप डाउनलोड करके पूरा फुल्ली पढ़ लो। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। Subscribe and like and subscribe and share to your friends whoever are interested। आपके दोस्तों को शेयर कर दो और वो लोग भी अगर एलिजिबल है उस तो अप्लाई कर सकें। थैंक यू।